कहीं आपकी फाइट हो जाए और सामने वाले ने ज्यादा बंदे बुलाए हों, तब क्या करें? पहला, तुम्हें सबसे पहले लड़ाई शुरू नहीं करनी। तुम्हें यह देखना है कि कौन पहले हाथ उठाता है। दूसरा, यह नोटिस करना कि उनमें से सबसे ज्यादा उछल कौन रहा है और उसी पर ज्यादा नजर रखो, क्योंकि उछलने वाला सबसे पहले हमला कर सकता है। तीसरा, जिसने भी तुम्हें सबसे पहले मारा हो उसे तब तक धोना जब तक वह सॉरी सॉरी करके न चिल्लाए। चौथा, आपको ध्यान रखना है कि सामने वाले को इतना भी नहीं मारना कि उसका खून बहने लगे। इससे आपके ऊपर कार्यवाही हो सकती है। अब एक भाई समझ के सब्सक्राइब करो, जीवन में काम आऊं।